अभी साल की सबसे बड़ी डील चल रही है अमेजोन पर, अमेजोन ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल। आपको इसका जरूर फायदा उठाना चाहिए, अभी नहीं तो कभी नहीं दोस्तों। ये सबसे अच्छा टाइम है एक बेस्ट वैक्यूम क्लीनर परचेस करने का। इस समय इतना सस्ता वैक्यूम क्लीनर मिल रहा है जितना आपने सोचा भी नहीं होगा, इसलिए जल्दी कीजिए, इस दिवाली ऑफर का फायदा उठाइए। अगर आपको सिर्फ ड्राई क्लीनिंग के लिए ही वैक्यूम क्लीनर लेना है तो आप यूरेका फॉब्स के इस वैक्यूम क्लीनर को ले सकते हैं। बहुत ही शानदार क्लीनिंग देखने को मिलेगी। कारपेट्स या किसी भी टाइप के फ्लोर को ये इजिली क्लीन कर सकती है। इसमें 1600 वाट्स की पावरफुल मोटर मिल जाती है, 21 kPa का सक्शन पावर मिल जाता है, साथ ही साइक्लोन टेक्नोलॉजी भी दिया गया है जिसकी हेल्प से ये वैक्यूम क्लीनर बहुत ही अच्छे से क्लीन करती है। इसके सक्शन पावर को कंट्रोल भी कर सकते हैं। हिपा फिल्टर दिया गया है। ये वैक्यूम क्लीनर इस दिवाली डील में जस्ट 5999 की कॉस्ट कर रही है, और अगर आपके पास SBI का कार्ड है तो इस पर 10% इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो और क्या चाहिए, जल्दी कीजिए, इसका प्राइस कभी भी चेंज हो सकता है। इसका बाइंग लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्दी से चेकआउट कीजिए और इस वैक्यूम